हेलो गाइस, आई एम राजेश फ्रॉम लैपटेक्स। फिर से मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नए केस के साथ, जो कि डेल का मदरबोर्ड है। मॉडल नंबर है इसका 3521 और इसका पार्ट नंबर है LA9104P। तो आप देख सकते हो इस पर बायस पे भी काम किया हुआ है और इस पर काफ़ी जगह काम किया गया है। बायस पे भी किया हुआ है, इसके आईओ पे भी काम किया हुआ है। जैसे देख सकते हो आप, इसके अंदर जो पेस्ट लगा हुआ है और इसकी साथ साथ में इसकी ऐसी भी चेंज की हुई है। ठीक है, इसको काफ़ी छिड़ा हुआ है। इसको आइए चेक करते हैं। इसका पावर लगा के, इसमें पावर लगा के चेक करता हूँ। पावर लगा दिया, इसको चेक करता हूँ तो ऑन करता हूँ। ऑन हो चुका है और आप एम्पेयर देख सकते हो, जो कि एम्पेयर उठा रहा है, 10 एम्पेयर उठा रहा है। और इसमें सप्लाई चेक कर लेते कौन कौन सी बन रही है, रन बनना है कि नहीं बन रहा है। तो ये रन नहीं बनता, उसके कारण भी प्रॉब्लम आ सकता है, होती है ये प्रॉब्लम एम्पेयर कम उठाने का। तो और इसका 7 बीप है। तो 7 बीप में जानते हो कि आपका CPU के मतलब CPU का आप गूगल पे नेट पे सर्च करते हो तो CPU का दिखाता है 7 बीप। तो पहले मैं चेक कर लेता हूँ क्या प्रॉब्लम है। तो इसके जैसे कि आप देख सकते हो, रन के फैट है ये। ठीक है, आप डायग्राम चेक, इसका रन बोलते हैं, रन फैट। आप देख सकते हो जैसे कि मल्टीमीटर में चेक करता हूँ मैं आपको। इसके गेट पे आ रहा है 19 वोल्ट और ड्रेन टू सोर्स काम कर रहा है, यानी 5 वोल्ट ड्रेन पे बनना है, सोर्स पे 5 वोल्ट बनना है। देख, और इसी तरह आपका 3 वोल्ट का रन है ये, जो कि सब जगह 3 वोल्ट पहुँचता है। ये इसके गेट पे इतना बनना है और ये 3 वोल्ट भी बनना है, यानी 3-5 का रन ओके है। ये है 1.5, तो ये भी ओके है आपका 1.5, यानी हमारी रन ओके है। और ये PCH का रन है, इसे भी चेक कर लेते हैं। ये PCH का रन है। आप डायग्राम में चेक करोगे तो ये भी QZ3 PCH का है ये, तो ये भी ओके है। और इसकी कॉइल पे चेक कर लेते हैं। कॉइल का तो 3-5 ओके ही होगा जब सब कुछ बनना है, फिर भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। 3-5 की जो कॉइल है, ये 3-5 की कॉइल है। ये आपका देख सकते हो 3 वोल्ट बनना है और ये 5 की बनना है। और ये है 1.05 जो कि HM की सप्लाई है। और ये बनना होगा 0.90, ये बनना है। और ये नहीं बनना, यानी कोर सप्लाई नहीं बननी है, मतलब कोर नहीं बनना इसका अंदर। तो आप देख सकते हो जैसे कि कोर भी इसका चेंज किया हुआ है। ये कोर IC है, इसकी कोर भी चेंज हुई पड़ी पहले से। ठीक है, और आईओ प्रोग्राम है, यानी EC बायोस है। तो बायोस के पास चेक कर लेते हैं डाटा बनना है कि नहीं बनना है सबसे पहले। तो क्योंकि बायोस किया हुआ है, बायोस ओके है कि नहीं चेक कर लेते हैं। इसका जो पार्ट नंबर है LA9104P, तो इसका PDF। ठीक है, सप्लाई चेक कर लेते हैं। और इसकी 4 बिट की है, एक और बायोस होगा इसके अंदर। ये है, ये जो कि PCH से भी जुड़ा हुआ है, ये भी PCH से जुड़ा है। ठीक है, तो इन दोनों की सप्लाई रेजिस्टेंस वगैरह सब सही होना चाहिए और इसके भी सही होना चाहिए। चेक करते हैं, और ये भी रेजिस्टेंस सारे चाहिए होने। इसके बाद जो हमारा बायस 100% ओके हो जाएंगे, दोनों कंफर्म हो जाएंगे, फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। क्योंकि आपको मालूम है कि बायस की प्रॉब्लम से कुछ भी हो सकता है, जैसे कि तो सबसे पहले बायोस ही करके नियर बाय चेक करना चाहिए। तो मैं सबसे पहले बायोस का, क्योंकि केस छिड़ा हुआ, सब कुछ काम किया हुआ है, तो इसलिए मैं बायोस के पास ही काम करूंगा। तो सबसे पहले देखूंगा जब मेरा बायोस ओके सारा पिन डिटेल, मतलब जितने रेजिस्टेंस सही होंगे, और बायोस करके एक बार प्रोग्राम कर दूंगा। तो फिर उसके बाद मैं कोर IC के पास बढ़ेंगे। बीप साउंड पे, जो कि आप देख सकते हो, इस पे रेजिस्टेंस वो बायोस पे, जो कि देख सकते हो बायस पे रेजिस्टेंस लगा हुआ है। एक रेजिस्टेंस 33 ओम का लगा हुआ है, एक तो इंटेलिज 0 ओम का ही है परसेंटेज। ठीक है, और 33 ओम का चेक कर लेते हैं। 33 ओम रेजिस्टेंस जो कि 2 नंबर पे है, चेक करते हैं। ओम का रेजिस्टेंस चेक कर लेते हैं। फिर आज के बाद हम चेक करेंगे ये वाला 33 ओम जो कि 5 और 6 पे जुड़े हुए हैं। ठीक है, क्योंकि PCS के SBF में से PCS सप्लाई इनपुट हो रही है। ठीक है, तो ये तो ठीक है, बीप भी ठीक है। और 2 नंबर पे बीप नहीं कर रहा है, जो कि बीप करना चाहिए क्योंकि भी 30 ओम का है। ठीक है,
ये बीप नहीं कर रहा, यानी इसके अंदर सप्लाई तो बन रही है, जो इसका करंट होगा, डाटा होगा, वो नहीं पास कर रहा है क्योंकि ओपन हो चुका है, जो कि बीप करना चाहिए इस रेजिस्टेंस को। ठीक है, तो यही इसके अंदर प्रॉब्लम है, क्योंकि मैंने बायस किया, सब कुछ काम कर लिया, जब भी करने पाया, तो यही प्रॉब्लम हो सकता है। इसको मैं एक बार चेक करता हूँ, चेंज करते हैं। तो ठीक है, तो चेक कर लिया मैंने, तो इसको 33 ओम का रेजिस्टेंस में निकालता हूँ। ये 30 ओम का रेजिस्टेंस में पे अवेलेबल है, ये भी काम कर सकता है, तो इसको निकाल लिया मैंने। हम लोग रेजिस्टेंस भी सेल करते हैं, रेजिस्टेंस के लिए आपको रेजिस्टेंस चाहिए होगा तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं दिए नंबर पे। तो इसको मैं चेंज करता हूँ, ये है 33 ओम का जो रेजिस्टेंस है। लग चुका है, अभी चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है कि नहीं ठीक है, जो कि ठीक है, देख सकते हो मल्टीमीटर बीप कर रहा है ये 35 ओम। ठीक है, तो इसको अब चेक करते हैं। ठीक है, तो इसको चेक करते हैं, ऑन करते हैं, जो कि एम्पेयर उठा रहा था, ये 10 उठा रहा था। अब चेक करते हैं, आप देख सकते हो पावर सप्लाई में जो कि अभी उठा रहा है 42-18 एम्पेयर। तो इसके अंदर ये बोर्ड इतने ही उठाता है, तो आगे इसके अंदर डिस्प्ले आ गया होगा। इसको फिर रैम लगा के चेक कर लेते हैं। बोर्ड प्रॉपर ऑन हो चुका है। ठीक है, तो रैम लगा के चेक करता हूँ डिस्प्ले। तो रैम लगा लेते हैं, जो कि नॉर्मल रैम है, ये 1.5 रैम पे भी लिखा रहता है कि 1.35 होगा तो लो होगी, 1.5 पे नॉर्मल रैम भी चलेगी, नॉर्मल रैम है ये। तो इसको ऑन करते हैं। आपको मालूम है 35-21 जो कि ऑन होने के बाद एक बार रीस्टार्ट हो जाए तो यानी उसके अंदर डिस्प्ले आ जाता है। तो इसको ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद ठीक है, तो ऑन हो चुका है। तो इसको मैं फिर से ऑफ करता हूँ। अब इसके बाद ऑफ रीस्टार्ट हो गया, और रीस्टार्ट होने के बाद फिर से ऑन हो गया, तो यानी इसके अंदर डिस्प्ले आ जाएगा। आप वापस सप्लाई में देखना कि ये ऑन हो गया, 48 उठा चुका है। तो ये रीस्टार्ट मतलब ऑन ऑफ हो गया, अब ऑन होगा, तो यानी इसके मदरबोर्ड के अंदर डिस्प्ले आ चुका है। तो हमारा फॉल्ट जो था 2 नंबर की इनपुट पे था, जो रेजिस्टेंस था वो ओपन हो चुका था, जो कि 33 ओम करना चाहिए। ठीक है, तो मैं आपको इसके अंदर से अब इसके सप्लाई चेक करा देता हूँ, जो कि इसके कोर सप्लाई नहीं बन पा रही थी। ठीक है, ये बन गया पॉइंटर से, जो कि सप्लाई नहीं बना था पहले, जो कि कोर नहीं बना था, और CPU भी हीट होने लगा, एम्पेयर भी उठाने लगा। ठीक है, तो इसके अंदर जो 7 बीप आ रहा था उसके कारण नहीं आ रहा होगा 7 बीप, जो कि बायोस से कनेक्टिविटी बात नहीं पा रही थी। ठीक है, तो आपको मैं डिस्प्ले केबल पे चेक करा सकता हूँ, एक बार चेक कराते हैं डिस्प्ले केबल पे। तो मैं इसको डिस्प्ले चेक कराता हूँ, डिस्प्ले केबल मैंने इसके निकाल ली है। ठीक है, तो इसको मैं डिस्प्ले चेक कराता हूँ आपको इसमें। ऑन करते हैं। तो आपको जैसे बताया था कि ये पहले एक बार ऑन करके थोड़ी देर के बाद फिर इसको निकाल के फिर दोबारा उसको ऑन करना होता है, जो रीस्टार्ट होने के बाद फिर से डिस्प्ले आता है इसके अंदर। इसको पहले ऑन रहने दो थोड़ी देर, इसको आप ऑफ करते हैं, ऑन करते हैं। रीस्टार्ट हो गया, मतलब ऑन हो गया, सॉरी ऑफ हो गया, ऑन होगा, ऑन हो गया, डिस्प्ले आएगा इसके अंदर, जो कि डिस्प्ले है, डेल लिखा हुआ है। ठीक है, हमारा केस ओके हो गया। तो कस्टम जो डीलर थे, जो हमारे उन्होंने सब कुछ किया था, आईओ भी प्रोग्राम कर लिया था, बायस भी किया था, और कोर आईसी भी चेंज कर ली थी, जब भी उनसे नहीं हो पाया क्योंकि इसमें रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस खराब था, जो कि इनपुट का। तो आई होप आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें मेरी वीडियो को। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।